दुनिया के 3 सबसे खतरनाक रेलवे रूट। नंबर 3, व्हाइट पास एंड योकून रूट, अलास्का। व्हाइट पास और योकून रूट को जोड़ता है यह रूट। यहाँ एक एडवेंचर ट्रैकिंग का अनुभव करने के लिए लोग यात्रा करते हैं, जो कि 3000 की फीट की ऊंचाई तक चढ़ाई करता है। नंबर 2, डेविल्स नोज, इक्वाडोर। नोज ऑफ डेविल्स इक्वाडोर को नीरज डेल डियाब्लो के रूप में भी जाना जाता है, जो समुद्र तल से 9000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। ये दुनिया की सबसे डरावनी ट्रेन की सवारी में भी शामिल है, जो महज 12 किलोमीटर से कम की दूरी में 500 मीटर से अधिक की चढ़ाई करती है। नंबर 1, चेन्नई टू रामेश्वरम रूट। चेन्नई और रामेश्वरम को जोड़ने वाला चेन्नई से रामेश्वरम रूट दुनिया के सबसे खतरनाक और एडवेंचर रेलवे ट्रैक में शामिल है। यह इंडियन ओशियन के ऊपर बना हुआ है, जो कि 2.3 किलोमीटर लंबा है। यह पुल उस समय सबसे ज्यादा खतरनाक बन जाती है।